हेलो फ्रेंड्स दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सोनी वायो लैपटॉप की सर्विस के बारे में। तो दोस्तों, ये एक लैपटॉप मेरे पास आया है रिपेयरिंग के लिए। इसकी प्रॉब्लम क्या है कि ये बहुत ही स्लो स्टार्ट होता है और ये काफ़ी हीटअप भी होता है। तो इसका सोल्यूशन क्या है? एक तो हम इसकी सर्विस करेंगे, यानी कि इसको खोल के इसकी डस्टिंग वगैरह करेंगे और CPU फ़ैन चेक करेंगे और CPU पेस्ट वगैरह दोबारा लगाएंगे। अगर फिर भी इसकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो हम इसमें विंडोज़ दोबारा इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।